जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि 100 सब्सक्राइबर होने की खुशी में एक सरप्राइज़ आएगा आप लोगों के लिए। तो वो सरप्राइज़ माशाल्लाह न्यू बर्ड एवरी बना रहे हैं हम। तो आप मुझे उसमें कमेंट में बताएं कि हम उसमें कौन कौन से बर्ड रखें। यह इसका पूरा इंट्रो है। ये पूरा माशाल्लाह रूम है, इसमें केज बनेगा पूरा। इंशाल्लाह कल से इसका काम भी स्टार्ट हो जाएगा। और आपने इसी तरह सपोर्ट करना है मुझे जैसे अभी कर रहे हैं। इस वीडियो को भी लाइक करना है और मेरे चैनल जल्दी जल्दी 1000 सब्सक्राइबर करा दीजिए। और रूम के अंदर कौन कौन से बर्ड लाने ये भी बताइएगा ज़रूर। और क्या इम्प्रूवमेंट करनी चाहिए, कोई टिप्स हो तो वो भी बताइएगा। लाइक करें।